नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल लेके ऑनलाइन पॉइंट में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपके मधेपुरा डिस्ट्रिक्ट में न्यू नोटिस निकाला गया है। जी हाँ दोस्तों, और उस नोटिस में क्या बातें बताई गई है और नोटिस कहां पर आई हुई है, सारी जानकारी आपको देंगे, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको करना क्या है दोस्तों, मधेपुरा डिस्ट्रिक्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना। उसके बाद आपको करना क्या है, जब वेबसाइट ओपन करेंगे कुछ इस तरह का पेज दिखेगा। उसके बाद आपको व्हाट्स न्यू के ऑप्शन पे आना है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर एक नोटिस प्रोवाइड की गई, एक लिंक दिया गया और बताया जा रहा है कि फॉर द क्रिएशन ऑफ पैनल ऑफ डिस्टेंस डिक्लेरेशन ऑफ द मार्क्स ऑफ रिटन एग्जामिनेशन एंड टाइपिंग टेस्ट ऑफ द कैंडिडेट। यहाँ पर बताया जा रहा है दोस्तों कि डिक्लेरेशन किया गया है, जो कि रिटन एग्जाम और टाइपिंग टेस्ट में जो भी कैंडिडेट शामिल हुए थे उनके मार्क का यहाँ पर डिक्लेरेशन किया गया है। और हम आपको बता दें दोस्तों, हाल ही में एक नोटिस और आई थी आपके मधेपुरा में, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर दिया गया है कि फाइनल फॉर्मल रिजल्ट ऑफ द सेलेक्टेड कैंडिडेट कैटेगरी वाइज फॉर द पैनल ऑफ क्रिएशन ऑफ एग्जीक्यूटिव 2019। आप लोग देख पा रहे हैं ये यहाँ पर जो फार्मल रिजल्ट दिया गया था, आप लोग इस पॉइंट को नोट कीजिएगा। ये फार्मल रिजल्ट था जो कि कैटेगरी वाइज निकाला गया था और जो कि ये 21 पेज का था। और दोस्तों आपका फिर से आज न्यू नोटिस निकाला गया और यहाँ पर डिक्लेरेशन किया गया है आपके टाइपिंग टेस्ट मार्क का और आपके क्या है कि रिटन एग्जामिनेशन का। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। हमने क्लिक कर दिया, फिर से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर एक नोटिस मिलेगी जो कि 9 MB की नोटिस है, आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों। और इस नोटिस को आपको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। क्लिक करके तो हमने पहले से डाउनलोड कर रखा था, इसको डायरेक्ट ओपन कर लेंगे। टोटल ये 68 पेज का PDF है, आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों। जो पहला वाला PDF आपका आया था फार्मल रिजल्ट वाला, वो 21 पेज का था, ये 68 पेज का है। और आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर दिया गया समन लाले मधेपुरा जिला स्थापना शाखा और क्या बातें यहाँ पर बताई जा रही है, चलिए हम आपको पढ़कर बताते हैं। यहाँ पर दिया गया है कि मधेपुरा जिला अंतर्गत कार्यपालक सहायकों के पैनल निर्माण के लिए दिनांक 28/10/2018 को लिखित परीक्षा में शामिल अभ्यर्थियों में से उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के दिनांक 31/10/2018 से दिनांक 2/11/2018 तक एवं 28/1/2019 को टाइपिंग टेस्ट आयोजित की गई। और टाइपिंग टेस्ट में भाग लेने वाले निम्नांकित अभ्यर्थियों के लिखित परीक्षा एवं टाइपिंग टेस्ट के प्राप्तांकों को प्रकाशित किया जाता है। आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर आपकी लिखित परीक्षा और प्लस में आपकी जो टाइपिंग टेस्ट के मार्क्स हैं उसको दोनों को यहाँ पर ऐड करके प्रोवाइड किया जा रहा है। और आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले आपका क्या है कि यहाँ पर स्टार नंबर दिया गया, उसके बाद आपकी एप्लीकेशन ID नंबर है, उसके बाद आपका नाम है और यहाँ पर दिया गया है, आप लोग देख पा रहे हैं रिटन एग्जाम का मार्क यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट का मार्क है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं दिया गया है 4+5 यानी कि जो चौथे नंबर का कॉलम और 5वें नंबर के कॉलम को ऐड किया गया, यानी कि आपके रिटन एग्जाम का मार्क और टाइपिंग टेस्ट एग्जाम के मार्क को यहाँ पर ऐड कर लिया गया है। फिर लास्ट में आपका टोटल मार्क यहाँ पर बताया गया है। जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, पहला नाम यहाँ पर अंकज कुमार है, उनका क्या है कि रिटन एग्जाम में 31 मार्क है और टाइपिंग में यहाँ पर 3.58 यानी 3.58 है और टोटल इनका जोड़कर 34.58 यहाँ पर बना है। इस तरह से आप लोग देख पा रहे हैं। और कुछ लोगों के कॉलम में आप लोग देख पा रहे हैं साफ साफ लिख दिया गया जो कि अयोग्य माने गए हैं और किस रीजन से माने गए हैं यहाँ पर बताया भी जा रहा है कि टाइपिंग टेस्ट में सही टाइप शब्दों की संख्या शून्य होने के फलस्वरूप अयोग्य घोषित किया गया है। कुछ लोगों के यहाँ पर प्रमाण पत्र नहीं थे और कुछ लोग आवेदन पत्र में दावा किए गए आरक्षण कोटि के प्रमाण पत्र सत्यापन, यानी कि प्रमाण पत्र का मतलब ये हुआ, माफ़ कीजिएगा दोस्तों, हमने कहा कि प्रमाण पत्र नहीं थे, यानी कि वो अपना प्रमाण पत्र नहीं दे पाए जो कि यहाँ पे काउंसलिंग में मांगा गया था, ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। आप लोग देख लीजिएगा, इस तरह से आप लोग पढ़ लीजिएगा, सारी बातें यहाँ पर बताई गई है। और टोटल इस तरह से आप लोग देख पा रहे हैं। आपको नीचे ले चलते हैं और यहाँ पर आ जाएंगे। टोटल तो ये 68 पेज का PDF है, आप लोग देख पा रहे हैं। और सबके आगे कुछ ना कुछ यहाँ पर जो भी अयोग्य हैं बताया गया जा रहा है कि प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए बुलाए जाने पर अनुपस्थित होने के फलस्वरूप अयोग्य घोषित हैं। टाइपिंग टेस्ट में सही टाइप शब्दों की संख्या शून्य होने पर अयोग्य घोषित हैं। इस तरह से आप लोग देख लीजिएगा और आप लोगों के सभी के सामने यहाँ पर बताया जा रहा है और सभी का यहाँ पर रिजल्ट प्रोवाइड किया गया। आप लोग अपना अपना नाम चेक कर लीजिएगा और आप लोग बताइएगा कि आपका रिजल्ट आया हुआ है कि नहीं आया हुआ है, ठीक, क्योंकि कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि हमारा रिजल्ट नहीं आया। तो आप लोग यहाँ पर देख लीजिएगा। आप लोग यहाँ पर जब चेक करेंगे तो आप जब बताएंगे तो फिर क्या है कि क्लियर हो जाएगा। और चलिए यहाँ पर पहले एक बार देख लेते हैं सर्च ऑप्शन काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा है। यहाँ पर मुकेश कुमार एक नाम है, इसी को सर्च करके देखते हैं दोस्तों। अगर सर्च ऑप्शन आपका काम कर रहा होगा तो आपको सर्च करने में आसानी होगी। तो मुकेश कुमार नहीं काम कर रहा है दोस्तों, सर्च ऑप्शन आपको अपना एप्लीकेशन ID देखकर मिलाना पड़ेगा। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों इसी तरह की जानकारी पाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।